आज लगभग 7 बजे के करीब में इस भाई के घर पर रोनाल्डो आता है और आकर कहता है, अरे भाई तुम तो वही हो जो आजकल बहुत इंटरनेट पर फेमस हो। तो भाई कहता है, हाँ वह इंसान मैं ही हूँ, बोलिए क्या काम है। तो रोनाल्डो बोलता, मुझे एक जबरदस्त पेंटिंग बनवाना है। तो भाई कहते हैं कि कैसा पेंटिंग बनवाना है। तो CR7 कहता है कि मुझे 3D पेंटिंग बनवाना है। तो भाई कहता है कि तुम चलो मेरे साथ और बताओ कि कहाँ पर पेंटिंग बनाना है। तो भाई और रोनाल्डो वह पर चला जाता है और भाई पेंटिंग को बनाना शुरू कर देता है और भाई इस दीवार पर पेंटिंग को बनाकर तैयार कर देता है। लेकिन आगे किस तरह का पेंटिंग बनकर तैयार हुआ देखने से पहले आप इस वीडियो पर एक लाइक करके और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और जब रोनाल्डो ने उस पेंटिंग को देखा तो खुशी होकर उस भाई को 200 यूरो दे देता है।